आप लोग। आज से कुछ दिन पहले मैं अपने लिए नए कपड़े लेने गया था क्योंकि फैशन का जलवा यार मुझे भी दिखाना है। खैर मैं वहां पर क्या देखता हूं, एक 4 साल की बच्ची अपने मम्मी के फोन पे टिकटॉक देख रही है। उस बच्चे के हाथ में फोन पूरा आ भी नहीं रहा था, लेकिन उसकी गर्दन यूं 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 ये जरूर हो रहा है। मैं सही बता रहा हूं, अगर ये दुनिया एक इंसान है ना, तो इस इंसान को कब्ज है जिसका नाम है टिकटॉक। साला बाहर ही नहीं आ रहा है। एक नया दौर आ चुका है जहां छोटू से लेके मोटू तक, चोमू से लेके मोमू तक सब टिकटॉक बना रहे हैं। और कोई दिन की बात है, टिकटॉक इस देश का राष्ट्रीय ऐप घोषित कर दिया जाएगा, तब सब लोग बोलेंगे वाह मोदी जी वाह।